क्या आपको पता है एक सामान्य हवाई जहाज 900 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ता है। वो हर एक सैकड़ में 4 लीटर तेल इस्तेमाल करता है। 1 किलोमीटर आगे बढ़ने के लिए 12 लीटर तेल लगते हैं और 1 घंटे में उड़ने में 14,400 लीटर तेल की खपत होती है। क्योंकि एक प्लेन का वजन 2 लाख किलो तक होता है और हवा में उड़ते हुए खुद को मेंटेन करने में उसे इतने तेल की जरूरत पड़ती है, लेकिन इसमें डीजल या पेट्रोल का इस्तेमाल नहीं होता। इसमें अलग तरह के तेल का प्रयोग किया जाता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।